नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राम प्रजापति आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं होम रेमेडी की। होम रेमेडी मतलब कि जो मेडिसिन हम घर पर, जो दवा हम घर पर बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए या मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मुझसे जुड़ी हुई वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, होम रेमेडी क्या होती हैं? जो हम घर पर मेडिसिन या घर पर जो भी दवाइयाँ तैयार करते हैं उनको होम रेमेडी बोला जाता है। आज के दौर में जैसे लॉकडाउन है, लॉकडाउन के चलते पे आप बाहर से नहीं निकल सकते हैं, बाहर मेडिकल स्टोर से आप दवाइयाँ नहीं परचेज कर सकते। तो आज मैं आपको कुछ बीमारियों के बारे में, मेडिसिन आप घर पर कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं, अपने आप को घर पर कैसे स्वस्थ रख सकते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दूंगा। दोस्तों, सर्दी जुकाम में हमारी इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर हो जाता है। अब दोस्तों, इम्यूनिटी सिस्टम क्या होता है? जो हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है उसे हम इम्यूनिटी सिस्टम कहते हैं, जो कि हम मेडिकल टर्म में इम्यूनिटी सिस्टम कहते हैं। इम्यूनिटी जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो हमें नॉर्मल से कोल्ड कोराइजा कफ में या सर्दी जुकाम में डाउन हो जाती है, जिसे हम वायरल कहते हैं, जो कि सीजनल भी हो सकती है। दोस्तों, इसमें हमें सबसे पहले क्या करना होता है? जब हमको कैसे भी करके बुखार आ रहा है या सर्दी जुकाम होता है तो उसके लिए हम घर पर क्या मेडिसिन तैयार करें। चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले यदि हमको बुखार है तो हमें एंटीबायोटिक की ज़रूरत होती है। तो एंटीबायोटिक में हम ऐसा क्या करें जो कि हमको एंटीबायोटिक प्रिपेयर करें या हमें एंटीबायोटिक मिल सकती है। तो एंटीबायोटिक के लिए सबसे अच्छा है हल्दी। हल्दी जो होती है एंटीबायोटिक का काम करती है। और जो घर में जो अदरक होता है, अदरक दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। इन दोनों को ही यदि हम दूध में मिलाकर पीते हैं तो हमें बुखार से हमको बड़े आसानी से रिलीफ मिल सकता है। और दोस्तों, यदि किसी को बुखार ज़्यादा है तो उसे ठंडे पानी की पट्टियाँ भी हम रख सकते हैं। आगे दोस्तों, सर्दी जुकाम और गले में दर्द, इसके लिए हमें क्या करना होता है? दोस्तों, सबसे पहले तो आपको एक पीपर, जो कि हमारे घर में जो गरम मसाला आता है, गरम मसाले में कुछ तत्व ऐसे होते हैं, कुछ औषधियाँ जो होती हैं, पीपर, लॉन्ग पीपर जिसको हम बोलते हैं। लॉन्ग पीपर को सबसे पहले हमको गर्म आंच में उसको भूंज लेना, अच्छे से भूंजने के बाद उसको पीस लेना है। पीस के हमें शहद थोड़ी सी उसमें मिला के उसको सुबह शाम खाने से बहुत खांसी में बहुत अच्छे आराम मिलते हैं। विद इन 10 मिनट्स आपको सर्दी खांसी से बहुत आराम मिलेगा और गले में दर्द भी कम हो जाएगा। आगे दोस्तों, इसके अलावा भी हमें और भी जो प्रॉब्लम्स होती हैं या आपको जो प्रॉब्लम हो रही है उसके बारे में आप मुझे बताएं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और मैं उसके बारे में कुछ ना कुछ होम रेमेडी जो होती हैं हम वो आपको जरूर बताएंगे। आगे दोस्तों, जो भी मेडिसिन हम प्रिपेयर करते हैं घर में, उसको आप अलग अलग तरीके से अलग अलग एज में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। जैसे कि यदि मैंने आपको बताया कि पीपर को और शहद को मिला के खाने से हमारे गले में दर्द जो है वो कम हो जाता है या हमें जो खांसी होती है उससे हमें आराम मिल जाता है। दोस्तों, यदि कोई पेशेंट डायबिटिक है, घर में जो भी पर्सन है अगर वो डायबिटिक हैं तो शहद का सेवन ना करें। आगे दोस्तों, हल्दी और दूध, हल्दी को आप दूध में मिलाकर और अदरक को उसमें मिलाने से वो एक एंटीबायोटिक का काम करता है, जिससे आपको बुखार के लिए बहुत आराम मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए। और आप इसी तरह मेरे वीडियो से जुड़े रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें